सतनाम वाहिगुरु साहिब जी तेरे कबन कबन गुण कहे कहे गावा तू साहिब गुणी निदाना तुम्हारी महिमा वर्ण न सको तू ठाकुर ऊंच भगवन ऊंच अपार बेअंत स्वामी कौन जाने गुण तेरे गावत उदरे सुनते उदरे बिन से पाप कनेरे पशु परेत मुगद को तारे पाहन पारी उतारे नानक दास तेरी शरणाई सदा सदा बलिहारी मुके उचरे सस तुर खट पिंग गिरन चढ़ जाए अंधलख बदरो सुन यवकाल कृपा कर जम्बलवे तम्बुला स्वामी कुदरत कबन हमारी साधु संगत नानक जस गायो जो प्रभ की अत प्यारी वाहिगुरु साहिब जी मारू महला तीजा सच रते से टोल लियो से बिरले संसार तेन मिलिया मुख उजला जाप नाम मरार बाबा सच्चा साहेब हरदय समाल सतगुर अपना पुस देखा ले हो बखर पाल रहाओ एक सच्चा सब सेवा दी तुर भाग मिलावा होए गुरमुख मिल से ना बिसड़े पावे सच सोए एक भगते सार ना जाननी मन मुख परम पलाए ओना बिच आप बरतदा कहना कसु न जाए जिस नाल जोर ना चलई खल कीच अरदास नानक गुरमुख नाम मन बस ता सुन करे सावास जिस नाल जोर ना चलई खल कीच अरदास नानक गुरमुख नाम मन बस ता सुन करे सावास परम सन्मान योग गुरु प्यारी सत संगत जी
ਵਡਭਾਗੀ ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਅਪਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਪਾਵਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਜੁੜ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੀਆਂ ਅਮੋਲਕ ਘੜੀਆਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਮਿਲੇ ਸਵਾਸਾਂ ਨੂੰ ਸਫਲੀਕਰਨ ਦਾ ਸੁਭਾਗ ਸਮਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਵਾਓ ਕੁਝ ਕੁ ਸਮਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਮਨੋਵਿਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਇਕਾਗਰ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਰਹਿਮਤ ਸਦਕਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਦਰਬਾਰਾਂ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਲੜੀਵਾਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੀ ਖੇਚਲਾ ਕਰੀਏ। ਜੋ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਸ਼ਬਦ ਜਾਪ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਅਸਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਇਹ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸ਼ਬਦ ਜਾਪ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੇ ਤੀਸਰੇ ਸਰੂਪ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀਆਂ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਰਸਨਾ ਦੁਆਰਾ ਉਚਾਰਨ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਜਾਪ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਰਾਗ ਮਾਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਇਸ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਐ ਪਿਆਰਿਓ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਭਾਲਣਾ ਕਰੀਏ। ਸੰਭਾਲਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਵੀ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾਈਏ ਵਸਾਈਏ, ਵਸਿਆ ਤਾਂ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹ ਮਾਲਕ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਪਰ ਮਨ ਕਰਕੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਆ ਵੀ ਮਨ ਕਰਕੇ ਜਾਣੀਏ, ਮੰਨਣਾ ਕਰੀਏ, ਸਮਝਣਾ ਕਰੀਏ। ਸਮਝ ਆਏਗੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕਰਕੇ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਇਹ ਵਾਰਤਾ ਪੁੱਛਣੀ ਕਰ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਸ ਵਾਰਤਾ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਕਰ। ਉਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਸਲ ਵਸਤੂ ਹੈ, ਇਸ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਭਾਈ ਭਾਲਣਾ ਕਰ, ਲੱਭਣਾ ਕਰ। ਲੱਭਣਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ? ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਾਲਕ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਬੰਦੇ ਖੋਜ ਦਿਲ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਖੋਜ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਹਿਰਦਾ ਕਹਿ ਲਈਏ, ਦਿਲ ਕਹਿ ਲਈਏ ਆਪਣਾ, ਵੀ ਇਸ ਦਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਖੋਜਣਾ, ਲੱਭਣਾ, ਪਾਉਣਾ, ਸਮਝਣਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਮਤ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਰਸਤਾ ਦੱਸਦੇ ਆ, ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਤੂੰ ਵਿਹਾਜਣਾ ਵੀ ਹੈ, ਖਰੀਦਣਾ ਵੀ ਹੈ, ਸੰਭਾਲਣਾ ਵੀ ਹੈ। ਸੁਰਹ ਵਿਚਾਰ ਹਾਵ ਵਾਲਾ ਬੰਦ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਰਿਧੈ ਸਮਾਰ, ਐ ਭਾਈ ਐ ਬਾਬਾ ਪਾਸਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਹ ਸੰਗੀ ਜਨਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕਿਆ ਸਿੱਖਾ ਪਿਆਰਿਆ। ਪਾਸਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਕਰ, ਸੰਭਾਲਣਾ ਕਰ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਪਣਾ ਪੁੱਛ ਦੇਖ, ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਾਸੋਂ, ਇਹ ਨਾਮ ਦਾ ਸੌਦਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਭ ਲੈ ਭਾਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਬੱਖਰ ਕੋ ਲੈਣ ਤੂੰ ਆਇਆ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਆਰਿਆ ਜਿਹੜੀ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਲੈਣ ਲਈ ਆਇਆ ਨਾ, ਰਾਮ ਨਾਮ ਸੰਤਨ ਕਰ ਪਾਇਆ। ਇਹ ਰਾਮ ਨਾਮ ਹੈ, ਇਹ ਸੱਚਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਇਹ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਸਮਝ ਕਰਕੇ ਹਿਰਦੇ ਰੂਪੀ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਰਾਮ ਨਾਮ ਸੰਤਨ ਕਰ ਪਾਇਆ, ਸੰਗਤ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਇਉਂ ਭਾਵੇਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਰੂ ਕੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸੋ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਤੂੰ ਸੰਭਾਲਣਾ ਕਰ, ਵਿਹਾਜਣਾ ਕਰ, ਇਕੱਤਰ ਕਰ ਲੈ। ਇਹ ਵਸਤੂ ਨਾਲ ਨਿਭਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵਸਤੂ ਬੱਖਰ ਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਣਾ ਕਰ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਭਾਈ ਇਸ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਜੇ ਤੂੰ ਸੰਭਾਲੇਗਾ ਨਾ
बणज करो बणजारियो पाशा कहिंदे बखर लेहो संभाल इत्थे भी कहिंदे संभालो ऐ बणजारियो पाशा कहिंदे ने ऐसी वस्तु नू खरीदना करो एकत्र करो वस्तु नू फिर संभालना भी करो बणज करो बणजारियो बखर लेहो संभाल तैसी वस्त विशाही है ਉਹ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਹਾਜਣਾ ਕਰੋ ਇਕੱਤਰ ਕਰੋ ਕਿਹੜੀ ਨੂੰ ਜੈਸੀ ਨਿਭੈ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਨਿਭਣ ਵਾਲੀ ਹੁਣ ਨਾਲ ਨਿਭਣ ਵਾਲਾ ਜੇ ਸੋਚਾਂਗੇ ਸਮਝਾਂਗੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਖੋਜਾਂਗੇ ਤਾਂ ਨਾਲ ਨਿਭਣ ਵਾਲਾ ਕੀ ਹੈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਅੱਜ ਦਾ ਪਾਵਨ ਬਚਨ ਵੀ ਹੈ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਸਾਹਿਬ गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह महाराज जी कृपा कीती सानू समझाया प्रीतम जान लिहो मन माही अपने सुख सो ही जग पांदियो को काहू को नाही कुछ भी नहीं ये तो बस अपने सुखां लई सब कुछ है भावे शरीरक संबंध कह लिए आप परिवारक संबंध भावे वस्तां भी लै लिए आप गल कर लिए ਇਹ ਆ ਦੁਨਿਆਵੀ ਸੁੱਖਾਂ ਲਈ ਹੈ ਭਾਈ ਸਹੂਲਤਾਂ ਲਈ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਕੋ ਕਾਹੂ ਕੋ ਨਾਹੀ ਕੋਈ ਨੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਿਬੜ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸੋ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਪਿਆਰਿਆ ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਵਸਤੂ ਨੂੰ ਬਹਾਜਣਾ ਕਰ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਨਿਭਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਨਾਲ ਨਿਭਣ ਵਾਲਾ ਆਖਰ ਤੱਕ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਸੱਚਾ ਨਾਮ ਹੀ ਹੈ परमात्मा का नाम सच कह लिए आप भी सच ही भाई काम आ सच ही निभदा सच नाल खेड़ा सुट जाता है दुनियावी तौर पर भी वेखिया जाता भी सच भावे समय नाल सामने आवे टाइम पा के पर जो सामने आ जाता सच फिर गुरु प्यारियो ते सब सचो सच का नबेड़ा हो जाता मालिक ने दर ते तां पातशाह कह ही रहे ने कहना ਉੱਥੇ ਸੱਚੋ ਹੀ ਸੱਚ ਨਿਬੜ ਹੈ ਚੁਣ ਵੱਖ ਕੱਢ ਜਜਮਾਲਿਆ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਮਾਲਕ ਤਾਂ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸਭ ਕੁਛ ਵੀ ਆਹ ਤੇਰਾ ਸੱਚ ਹੈ ਭਾਈ ਆਹ ਤੇਰਾ ਝੂਠ ਹੈ ਆਹ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਭਾਈ ਕੂੜ ਇਕੱਤਰ ਕੀਤਾ ਕੂੜੇ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਬਸ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚ ਨਾਲ ਲੱਗ ਕੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕੀਤਾ ਉਹ ਲੇਖੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਂਦਾ पढ़ते ही आप उम्र ओहां लेखे दे जो जाद साईं गुजरे वो लेखे जिहड़ी जाद जिहड़ी भुल के आए बस भुलण दा तां पातशाह ने आप पढ़ते ही हाँ भी फिर लेखा कोई नहीं गुरु प्यारे लेखे कोई नहीं फिर तो दुखां विच ही है ऐसे करके सुरो विचार आओ सतगुरां ने कृपा की अज दे पावन पवित्र शब्द दे विच रहाओ वाले बंद विच साहबा कहिंदे बाबा साचा साहब रिदा संभाल सच्चे साहब नूं हिरदे दे विच भाई संभालना कर लभना कर इस सौदे नूं इस सौदे नाल जुड़ना कर इहदा लाभ लै लै पातशाह कहिंदे ने सतगुर अपना पुस देख अपने सतगुरु दे पासो साहब कहिंदे असली जीवन मनोरथ है ना जो असल जो साडा प्रयोजन है जो टीचा है पुस लै भी मालिका संसार ते असी आए हां इस शरीर दे द्वारा की करना है की करना आ जो सानू मिलिया क्योंकि संसारी तौर ते सब आपां जिया जंत मालिक ने सानू पैदा किया पर कादे कादे ली कीता ओ कितो ज्ञान लेना पैंदा भी संसार ते आपा की करन लई आया भाई कहने भी लेखा जोखा सबना दा हुंदा कई बार इत्थे सवाल भी हो जांदे आ भाई जरो भाई सबना दा लेखा जोखा ही होना फिर चंगे ते माड़ा की वेखना जिथो खुशियां मिलदियां करदे जाओ यही गल बाबा कबीर साहब महाराज नूं भी जग्यासु जना आखणी कीती सी भी बाबा तू कहना रब दा नाम लै लो भगती कर लो भी नाले संसार च सभना नाल इको जिही ओह रब पेश आउंदा कि मौत पेश आउंदी है दुख सुख आउंदे ने ते बाबा जी ने आखणा कीता सी आपां बचन बड़ी बारे पढ़दिआं आख्या सी उहनां
बाबा कबीर साहब महाराज जी ने समझाउण दी जग्यासुआ नूं, ऐसो एहो संसार पेखना रहन न को पई है रे, सोधे सोधे रेग चलो तुम नतर को धक्का दबई है रे, बारे बूढ़े तरना पईया सब हूं जम लै जइया रे, मानस बबरा मूसा की नो मीच बलैया खैया रे, धनवंता अर निर्तन मन ही, भावे धन वाला भावे धन तो खाली है, कोई कंगाल है गरीब है, धनवंता अर निर्तन मनई ताकि कसुना कानी रे, राजा परजा समकर मारे ऐसो काल बडानी रे। जरो ये वचन कीते भी राजे नू परजा नू अबीर नू गमीर नू धनवान नू निर्धन नू भी वो तो समकर की मारदा काल जिहड़ा मौत है सबना ते आउंदी ते आख्या बाबा फिर सबना ते सानू तू फिर ये समझाओ ना क्यों है बाबा, भाई नाम जपो आ करो ओ करो सीधे चलो माड़े पास ना जाओ, फिर जो असा तुरी जाना भी संसार ता समार के असी मान लिए ते फिर रब दे नाम जपन दा की भाव के कोई गल नहीं वेखी जाएगी। ते फिर अगे वचन कीता बाबा जी कह रहे ने भी आ प्यारियो जेड़े रब नाल जुड़ के चल दिया उस मालिक नाल प्यार कर दिया जेड़े उन्हों पा जांदे आ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆ ਜੀਵਨ ਕਥਾ ਅਲਹਿਦਾ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਿਰਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੈਸੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਖਣਾ ਕੀਤਾ ਹਰ ਕੇ ਸੇਵਕ ਜੋ ਹਰ ਭਾਏ ਤਿੰਨ ਕੀ ਕਥਾ ਨਰਾਰੀ ਰੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਹਰੀ ਦੇ ਸੇਵਕ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਭਾ ਜਾਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਥਾ ਜੀਵਣੀ ਹੈ ਨਰਾਰੀ, ਨਰਾਰੀ ਦਾ ਭਾਵ ਕੀ ਹੈ ਨਿਰਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੱਗ ਨਾਲੋਂ ਅਲਹਿਦਾ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਣ ਹੀ ਮਾਣ ਹੁੰਦਾ, ਸਤਿਕਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਜ਼ਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵਡਿਆਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਹਰ ਕੇ ਸੇਵਕ ਜੋ ਹਰ ਪਾਏ ਤਨ ਕੀ ਕਥਾ ਨਰਾਰੀ ਰੇ, ਆਵੇ ਨਾ ਜਾਏ ਨਾ ਕਬ ਉਹ ਮਰ ਤੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਸੰਘਾਰੀ ਰੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਭਾਈ ਆਵਾਗਮਨ ਦੇ ਚੱਕਰ ਚੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਉਹ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਘਾਰ ਇੱਕਮਿਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਆ ਜਿਹੜੇ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਖਣਾ ਕੀਤਾ ਭਾਈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜੁੜ ਆਪਣੇ ਨਾਲ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਜੀਵਨ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਆ। ਤਦੇ ਮਾਲਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਗੁਰ ਮਿਲ ਚੱਜ ਆਚਾਰ ਸਿੱਖ, ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਤੇ ਮਿਲ ਕੇ ਭਾਈ ਜਿਉਣ ਦਾ ਚੱਜ ਢੰਗ ਤਰੀਕਾ ਸਿੱਖ ਲੈ, ਆਚਰਣ ਬਣਾ ਲਾ ਆਚਾਰ। ਆਚਾਰ ਦਾ ਭਾਵ ਕੀ ਹੈ ਵੀ ਆਪਣਾ ਆਚਰਣ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਚਾਲ ਚੱਲਣ, ਭਾਈ ਆਪਣਾ ਚਾਲ ਚੱਲਣ ਬਣਾ ਲਾ, ਆਚਰਣ ਬਣਾ ਲਾ, ਸੋਹਣਾ ਜੀਵਨ ਬਣਾ ਲੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੂੰ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਮਾਲਕ ਕੋਲੋਂ ਲੈ ਲਏਗਾ ਨਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਲੈ ਲਏਗਾ, ਗੁਰਮਿਲ ਚੱਜ ਆਚਾਰ ਸਿੱਖ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਿਰ ਗਰੰਟੀ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਤੁਦ ਕਦੇ ਨਾ ਲੱਗੇ ਦੁੱਖ। ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਆਰਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕਦੇ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ ਜੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਲਏਗਾ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ, ਕਿੱਥੇ ਭਾਈ ਜਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਆਮ ਸਤਿਪੁਰਸ਼ ਕਿਹਾ ਕਰਦੇ ਵੀ ਚਾਰ ਅਸੂਲ ਜੇ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਲਵੇ ਕਹਿੰਦਾ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਘਾਟਾ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ। ਕਿਹੜੀਆਂ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ? ਇਹ ਗੁਰੂ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਰਹਿਣੀ, ਬਹਿਣੀ, ਕਹਿਣੀ ਤੇ ਸਹਿਣੀ, ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਰਹਿਣੀ ਵੀ ਰਹਿਣੀ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਣਾ, ਕਿੱਥੇ ਰਹਿਣਾ, ਕੀ ਕੁਝ ਕਰਨਾ। ਰਹਿਣੀ ਜਿਹੜਾ ਰਹਿਣੀ ਸਿੱਖ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਲਕ ਕੋਲੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ, ਉਦਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸੰਸਾਰ ਚ, ਹਰ ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਣਾ, ਕੋਈ ਦੱਸਣ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਅਸਲ ਰਹਿਣੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਭਾਈ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਦਸਮੇਸ਼ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿਣੀ ਰਹੇ ਸੋਈ ਸਿੱਖ ਮੇਰਾ। ਰਹਿਣੀ ਜਿਹਨੂੰ ਰਹਿਣਾ ਆ ਜਾਵੇ, ਰਹਿਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਸਿੱਖ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਸਿੱਖ ਹੈ। ਤੇ ਸਿੱਖ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਹਿ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬਸ ਕੀਤਾ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿਣੀ ਰਹੇ ਸੋਈ ਸਿੱਖ ਮੇਰਾ। ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਭਾਵ ਵੀ ਉਹ ਸਾਡਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਕਹਿ ਲਈਏ ਆਪਾਂ
पातशाह कह रहे को साहब आप किन कहने आप कहने गुरु साहब सतगुरु साहब जिन्हों बहुता प्यार करते आप कहना उन्होंने साहबी का खिताब दिता जाता है पंज प्यारे साहबान साहब कहने आप साहब उच्च पदवी को साहब कहा जाता कहते उच्चा भाई सातों ओ साहब मैं उसका चेहरा चेहरे का भाव हुंदा चेला नौकर भी कहा जाता चेला भी कहा जाता तो इतने पातशाह कहते भाई वो साहब है तो असी चेले हाँ वो चेहरे हाँ वो साहब मैं उसका चेहरा बस साहब कहते रहत रहनी आ जाए रहत बिना ना सिंह कुहावे ये भी बचन आते ने भी जिन्हों रहना ही ना आया भाई रहत ही कोई नहीं आया तो वह सिंह कहाउण दे लायक नहीं पर माफ करना अच्छा सारी जम दे सिंह ही हाँ हर एक आप खिताब दें पर गुरु प्यारे जो माण मर्यादा पातशाह ने बनाई वह असी भुल गए हाँ उदा अखवाने तो आप सारी सिंह का भाव हुंदा शेर सिंह का भाव राजा भी कहा जाता है राजा ते शेर ये खिताब मेरे मालिक ने दिता सानू तो हम गुरु प्यारियो भी किन्ने कापा जिन्हां विच शेर वाला जज्बा है जिन्हां विच राजे वाला जज्बा है कहनू तो भाव हर एक कह भी दिंदा ते कहा भी लैने पर जिन्ना चिर अंदर जज्बा ना हो बिना उन्ना चिर ओदा फोका ही हुंदा सब कुछ तदे तो आखना किया हैन विरले ना ही कणे फैल फकड़ संसार हन जरूर पर विरले पातशाह कहते बाकी फोके बहुत है फकड़ का भाव हुंदा है फोकापन फोके बहुत है गुरु प्यारियो पर जज्बे तो बिना फोके बहुत है जज्बा हैन है जरूर पर विरलिया चा पातशाह कहने ने सिंह पातशाह कहने पर रहत बिना ना सिंह कहावै जिन्ना चिर रहत नहीं सिंह नहीं है सिख तो ठीक है भी हो सकता गुरु नानक पातशाह तो सिखी चलती आ रही सी जो मालिक ना जुड़ता है तो उन्हें सिख कहा जाता है जो मालिक ने दर ते आउंदा जिन्हें अंदर प्यार पैदा हुंदा ते आके कहना मालिक जी मैनू सिखी बख्शो मैनू अपना सिख बनाओ तो पातशाह सिख भी उन्हें बनाउंदे जिदे विच गुरु वाले गुण आ जाते मालिक की रहत आ जाती ते फिर दसम पातशाह ने यह मोहर लाई है सिंह साहब वाली गुरु पातशाह गुरु दसम पातशाह प्यारियो 1699 की विशाखी तक गोबिंद राय ने इतिहास आप पढ़ दिया गोबिंद राय जदों सिंह साहबान सजाए पंज प्यारियां नू खंडे बट की पहल दिती है तो उस तों बाद विच हाथ जोड़े पातशाह ने हाथ जोड़ के निम्रता भाव आख्या भाई दया सिंह साहब जी हुण इस गोबिंद राय ते भी रहमत कर दिओ कृपा कर दिओ सानू भी सिंह सजा दिओ सिंह सजा दिओ इतिहास आप पढ़ते सुनते रहे भी पातशाह नू आख्या सी भी पातशाह सिंह सजण दे लई असी तुहानू कुछ भेट किया की भेट किया सी शीस भेट किया बी सिर दिता पातशाह ता करके असी सिंह सजे हाँ आ शीस दिता तुहानू ते पातशाह कहिंदे प्यारियो तुसी भी भेटा चाहुंदे हो कहिंदे महाराज चाहीदी है जदों आरंभ तो ही इत्थों हुई है बी शीस दे के ही तुहाडी मेहर मिली है ये पौण मिली है इहदे अधिकारी होए हां ते पातशाह फिर हुण जिस बदले जो वस्तु मिलती हो ओही चीज देनी पैंदी है ते आखना कीता सी सतगुरां ने दया सिंह जी आशीष हाजर है लै लो शीस हाजर है पर सिखिया सिंह सजा दो पहल बख्शो खंडे बाटे दी ते भाई दया सिंह जी आखना कीता सी सच्चे पातशाह तुसे साडे गुरु साहिबान हो तुसे साडे उत्तम हो उच्च हो पातशाह एक चंगा नहीं लगता भी सिख भी उही भेटा दवे ते गुरु भी उही भेटा पातशाह कहते भाई की चाहते हो पातशाह अंतरजामी जानी जान सन मेहर कृपा सतगुरु की हुई सी पर सानू समझाउण लई पातशाह ने एक प्रैक्टिकल रूप दे विच साडे सामने इतिहास रचिया आखना किया ऐ दया सिंह जी कृपा करो खंडे बाटे की पहल बख्शो की चाहते हो
हाजिर होवेगा सब। कहते पासा सिख भी एक शीस दे के वस्तु लवे ते गुरु भी ओही ओही पेटा दवे ते पासा आखना कीता सी ऐ दया सिंह जी कृपा कर दियो सिंह सजा दियो खंडे बट दी पहल बख्शिश कर दियो तुसी एक शीस दी की गल कर दियो तुहानू मैं सरवंशी वार दियांगा इस कौम उपर दी सब कुछ ही मेरा हाजर है सब कुछ निसावर कर दियांगा ते आख्या सी। ते फिर गोविंद राय तो गोविंद सिंह सजे ते फिर वह बचन भी पगाया सारा सरवंश वारना कीता पातशाह ने रहमत कीती काजी खातर आ खंडे बाटे दी पाहौल खातर प्यारियो ते अज माफ करना प्यारियो इतिहास है जो गुरु की सिक्ख्या है सानू प्रचारनी ते सुननी चाहिदी है ते सुन के अगे मननी चाहिदी है क्योंकि मन्ने बिना गल नहीं है जिन्ना मर्जी सुनी जाने आप सुन लिए गुरु प्यारो जिन्ना चिर सुन के आप मंजिल ते ना पहुंचे उन्ना चिर भाई सुनिया अणसुनिया है क्योंकि किते नू जा रहे कि ना मंजिल है साड़ी रास्ते विच पुछ लिए भाई फलाने नगर जाना फलाने शहर जाना ते केड़ा रास्ता जांदा अगो अगला दस दबे भाई आ जांदा प्यारिया सीधा जाएगा उते पहुंच जाएगा ते जे पुछ लिया ते वापस मुड़ पे वापस मुड़ पे ते फिर उस मंजिल ते नहीं पहुंच सकते जे गुरु प्यारे पुछ लिया ते अगे गई नहीं कदम पुटिया ही नहीं पहुंच नहीं सकते ऐसे करके जे पहुंचना है पातशाह ने सानू असूल दिते है चलन दे इस रास्ते ते सानू मेरे सतगुरु ने रहत दिती है उथे ताई पहुंचण नू रहत दी कमाई रहनी रहे सोई सख मेरा पासा आखना कीता ते नाले जो बचन पढ़दे सी रहत बिना ना सिंह कहावे ते अगे बड़ा बड़ा वचन है की कहंदे है रहत बिना दर चोटा खावे चोटा चोटा दा भाव की ना दुख हुण भाई आपा सारी माफ करना किसे नू कोई दुख किसे नू कोई दुख खैर हो सकता भी बाजा बाले दी आपा सिखी नहीं अपनाई वह रास्ता नहीं अपनाया वह रहत नू भुल गए इसे कारण करके हो सकता प्यारियो भी असी दुख पाने आ रहमत करन सतगुरु जी साहब दे चरणा विच अर्ज करिए ते आओ असी सुखां वल नू तुरिए सुख लैणे करिए जो सुख को चाहे सदा पासा ने बचन कह दिता सारण राम की ले आ रमे हुए राम नू समझना कर ओदी देख रेख विच आ भाई ओदी मर्यादा कुदरत कानून नू समझ के चल ते पासा कहंदे रहत विच आ जाएगा प्यारिया ते सुख लेंगा फिर आ सुकून आनंद आऊगा फिर सुख ते तो कोई खो नहीं सकेगा जिहड़ा मालक वल्लों बख्शिश होएगा क्योंकि जिन्हां नू सुख प्राप्त होए ना सुख प्राप्त होए आ दुनियावी तौर ते भावें उन्हां दे कोले वेखण नू जिन्ने मर्जी दुख आ गए सब तो वड्डा साका दुखां वाला आपां वेखदे आं पढ़दे आं मीर मन्नू वाला जिथे गुरु प्यारियो सभा सभा मन दे गिले पीसणे पछाए जांदे पीसणे पछाए ते मतावां नू साडियां नू गुरु प्यारियो भुखण भाणे पीसणे पछांदे आ ते जिन्हां दे गोद बच्चे ने ते बच्चियां नू सामने औतां नू मार मार नेजियां विच परोंदे आ टुकड़े टुकड़े करके धागे प्रयोग के ओ भाव के बच्चियां दे टोटे टोटे करके हार बना के कना गलां विच पा रही है इतने दुख एडा वड्डा दुख भाव के कोई होर साका पा इहो जिहा नहीं देख रहे इतिहास विचों भी इहो जिहा कर्म कीता गया पर समा नू सोदर दे जाप हुंदे है जालम जुलम करन बाढ़ी हंभ हार जांदे है ते समा नू फिर सुणदे आ रोजाना ही भी अज वेखदे आ की कहणगे ये नित कहंदे आ ना वे सुखां दा दिन बतीत होया रहण आई है इदां ही सुखां विच भाणे विच बतीत कराई मालिक अज वेखांगे भी अज आ कुछ कीता आपां ते फिर हुंदा हुई ओही अरदास हुंदी ओही वचन हुंदा सच्चे पासा अकाल पुरख वाहिगुरु जी तुहाडी कृपा दे नाल अज आ चार पहर दिवस बड़े सुखां विच बतीत कीता है
रहन आया पासा रात्रि भी तेरे भाने बिच सुखा बिच बतीत होवे कृपा करी। ते जालम हैरान हो जाते गुरु प्यारे कहने है एडे एडे दुख दे के देख ले एडो बद के दुख की होवेगा इन्हों का। सामने बच्चे दे टुकड़े टुकड़े करके गलहार परोक पा के दिते ने अजे भी यह सुख कहने फिर दुख हो की सकता इन्हों। पुछना किया आके भी असि सब कुछ करके हंब हार गया तुसी सी तो सी नहीं आखना किया टच तो मस नहीं होए तो तुहाडे बचन भी होए वे सुख नाल दिन बतीत किया सुख ही सुख मान रहे हैं। कहते सानू दसो सिखो तुहानू दुख केड़ा हुंदा है। पुछदे आ भी दुख तुसी किनू मानदे हो केड़ा दुख है तुहाडे लई। ओ कहंदे प्यारे हो साडे लई दुख ओ है जदों असी गुरु नूं बसार दईए। साडे लई सब तो वड्डा दुख ओ है जदों असी गुरु की सिखी नूं सड़ दईए। वड्डा दुख है गुरु नालों टुटना सब तो वड्डा दुख साडे लई इही है। कहंदे असा ते फिर उधर नूं भी भाव लैके गए सी बड़िया नूं लालच दिंदे बड़िया नूं बड़ा कुछ कहंदे भी गुरु नूं सड़ दिओ सिखी नूं सड़ दिओ। ते पर रब दे प्यारे जिन्हां ने सिखी नूं अपने हिरदे विच बसा लिया हिरदे घर विच टका लिया ते उन्हां ने मुड़ के गुरु प्यारे सवास सड़ दिते पर सिखी नहीं सड़ी। सवास जिन्हां नूं आखणा कीता सेवक की ओड़क निभ ही प्रीत जीवत साहब सेवो अपना। कहने सेवक की ओड़क प्रीत निभ जाती है निभी जिन्हां की उन्हां प्रताप पातशाह कहने ज्यौंदे जी उन्होंने अपने साहब नू सेवना किया है। जो अज कह रहे ने बाबा साचा साहब हृदय संभाल हिरदे विच संभाल सेवना कर याद कर उन्हां ज्यौंदे जी बसारिया नहीं। ते फिर चलते राख्यो चीत चलते समय भी वो चित विच मालिक नू बसा के लैके गए ते उन्हां लई फिर आवागमन सब खत्म हो गया। उन्होंने असल जिंदगी का मनोरथ पूर्ण किया क्योंकि गुरु साहब दे कोलो उन्होंने मत लेके चलना किया। दुनिया के दुख उन्होंने दुख नहीं लगे लगते भी नहीं हैं। दुनिया के दुख ने जेड़े पर साडे कोल तां माड़ा मोटा कोई दुखा जिसका जरी भाजड़ पै जाती है कदे किते जाईदा कदे किते जाईदा। गुरु प्यारियों कोई कहिंदा फलाने थां पहुंच उत्थे तेरा हल हो फलाने थां ते बैठा कोई बाबा वह करेगा हल। तेजता जरी डंबिया कटंबिया पखंडिया के दर तुर पैने पर जेड़ा गुरु का सिख दृढ़ विश्वास वाला ना वो नहीं इधर उधर जाता। वो कहना सच्चे साहिबा क्या ना ही घर तेरा तेरे घर विच की नहीं है सब कुछ तेरे घर विच है। ते अज का जो शब्द है इस विच भी आखिर विच जाके साहिबा यही कहने है भी ऐ प्यारिया गुरु नानक दे दर ते पहुंच के अरदास कर अरदास तो बड़ी कोई होर कृपा नहीं कोई गल नहीं है। जिते मालिक दी रहमत हो जावे जिदी अरदास सच्चे पातशाह सुन लवे ते मालिक कहने ने उनू कोई दुख हो नहीं सकता दुख कोई दुख नहीं दे सकता। तां ते आओ आपां सतगुरु जी रहत सतगुरु दी रहणी सतगुरु जी दे जिहड़े निजम ने उन्होंने आप अपना करिए। खैर साढ़े ते भी सतगुरु रहमत कर दे आओ सतगुरु जी जो कृपा कर देने बाबा साचा साहब हृदय संभाल सतगुरु अपना पुस देख लेहो बखर भाल। अपने सतगुरु नू पुछना कर पातशाह कहने पुस के भाई जो तेरा मनोरथ है जो असल तेरा टीचा है जो तू वस्तु नू संसार ते लैण लई आया पातशाह कहने बस उस वस्तु नू लभना कर लभेगा ता जे गुरु दे साहब दे कोलों इस बारे जानना करेगा। ता ते आओ सतगुरु कृपा करन जो आरंभता तो साहब रहमत कर दिया आपां समझण दी कोशिश करिए जी। सच रते से टोल लेहो से बिरले संसार तिन मिलिया मुख उजला जप नाम मरार। पासा कहने सच रते से टोल लेहो
पातशाह कहिंदा जिहड़े सच विच रते होए ने भाई उहनां नूं टोलणा करो, टोलणा करो, लभणा करो। पर साहिब कहिंदे ने बहुते नहीं लभणगे, बहुते नहीं मिलणगे वी जिहड़े सच नाल रते होए ने, सच नाल रते होए। नहीं तां गुरु प्यारिओ वेखदिआं वेखण नूं लगदा वी आह बंदा बड़ा सच्चा सुच्चा है। कई आगू बन तुरदे ने पर बड़ा इकट्ठ कर लेंदे आ, पिछे पता उदों ही लगदा वी जदों देण लैण करके सरकारे दरबारिआं नाल आप समझौता करके परे हो जांदे आ, लखां रुपये कमा जांदे आ इहो जिहे कम्मां विच्चों वी, भाव के दुनिया नूं गमराह करके बई इह तां भाई बड़ा सच्चा बंदा वी इह हुण कुछ बनाऊगा। बड़े आए ने आपां वेखदे वी हाँ, बड़े आए साडे आगू बन गए आके ते असीं पिछे लग गए। गुरु प्यारिओ पता उदों ही लग्या वी पता ही नहीं किधर गए, बाद विच पता लगदा वी इन्ने विच सौदा हो गया ते अंगला परे हो गया, विदेशां नूं निकल गया। आ कुछ हुंदा आया पहला तो ही अज भी हो रहा कोई विरले ने। पातशाह कहिंदे सच रते से टोल लहो, से विरले संसार, विरले ने संसार विच जिन्हां ने सच नाल जुड़ना कीता ते सच दा साथ दिता, सच दा साथ। ते बड़े तां आए गुरु प्यारे साथी बन के पर कुछ ना कुछ लै लैके तुर गए ने। जे आप इधर अपने गुरु इतिहास वाल जाइए, गुरु नानक साहब तो ही आरंभता है। भाई लहणा जी जदों गुरु साहब के दर के नाल जुड़े, सच उपदेश की कमाई शुरू की, जदों परख आई गुरु प्यारियो गुरु नानक साहब महाराज जी चल पे घर तो, ते बड़ी संगत पिछे दौड़ी, बाबा किधर चलिया तेरे नाल इश्ता तेरे ते लैण दी तेरे रखण दियाँ तुर पे। ते पातशाह ने कह दिया इतिहास आपां पढ़दे हां भी पहला भाई कहिंदे चांदी दियां मोहरां खिलार दित्तियां, कई ओही चौके कहिंदे मुड़ गए अगे गए, वेखणा कीता जे बड़ा इकट्ठा सोने दियां मोहरां खिलार दित्तियां, कई ओह चौके तुर गए ने अगे गए। गुरु प्यारियो अगे भाव इथों ताई भी इतिहास विच कहा गया भी होर कीमती हीरे जवाहरात, कई ओह लैके मुड़ गए ते अगे वेखणा कीता भी हुण थोड़े रह गए। फिर पातशाह के हाथ में सलोतर रखिया कर दे, डंडा रखिया कर दे, ते फिर वह उभराउणा कीता डरा भाव के, भाव के कई डरदे मारे भी हुण बाबे नूं पता नहीं की हो गया तां कुटणी तुर पिया, कई वह डरदे मारे वापस चले गए ने। इदां ही सारे भाव आकर नूं डरदे मारे वापस आ गए, कोई मोहरां लैके भाग गया, कोई कुछ लैके भाग गया। जिस प्रथा आपां वचन भी पढ़ जा कि नहीं बन जा कांसी तांबा, किन ही लौंग सुपारी, संतो बन जिया नाम गोविंद का ऐसी खेप हमारी, भाव के किसी ने कांची तांबा सतपुरश पढ़िया कर दे, कांची तांबे का व्यापार दुनिया कर दी है, संता ने नाम बन जिया, ये वचन ये भी पढ़ दे ते होर वचन भी आप किस ही कोई कोए मांझन माणी है कतों, बे किसे दा कोई, किसे दा कोई वापस मुड़न वाले, कोई कुछ लै गया कोई कुछ भी, वह पछा कहने भी भाई अपन हूं माया मिल गई, हीरे मिल गए, मोहरा मिल गई, चांदी मिल गई है, आपा की लैना बाबे तो घर बार वधिया चलेगा, इदा मुड़ गए। पर भाई लहणा जी रह गए सन, सतगुरां ने पुछना किया लहणिया तू नहीं जाना, तेनू नहीं कुछ चाहिए, लै ला की लैना। पासा ना मैनू कुछ नहीं चाहिए, सच्चे पातशाह मैनू तेरी संगत चाहीदी है, मैनू तेरा प्यार चाहीदा। पातशाह कहिंदे भाई किन्ने मुड़ गए ने, किन्नी संगत सी, क्यों कुछ लैके मुड़ गया, कोई कुछ लैके मुड़ गया, तू क्यों नहीं मुड़िया। पातशाह नूं आखणा कीता पातशाह किसे नूं कोई टेक है, किसे नूं कोई टेक है, किसे नूं किसे दा आसरा, किसे नूं किसे दा आसरा, किसे ने घर परिवार वल तकणा कीता, पातशाह मेरा तां हुण ते तो बिना कोई नहीं, मंझ नमाणी है कतों, भी मेरा नमाणे दा तां इक तू ही आ पातशाह। ते फिर पातशाह ने गलवकड़ी विच लिया, गले नाल लाया, वह इतिहास आपां सारे पढ़ दई है, अपना रूप बख्श दिता, अंग देव जी बना दिते ने, अंग देता अपना। ते इसे करके पातशाह रहमत करदे आ सानू समझाउंदे आ भी ऐ प्यारियो सच नाल रते होए विरले है हर एक नहीं, क्योंकि मन साडा किसे ना किसे पासे दौड़ी जांदा है, यत्न करते हैं पर फिर भी
मन ऐसा है साडा सेती करके काबू विच नहीं आउंदा, पर जे किते आ जावे पासा कहंदे है जे आ जावे ते उदो बड़ा सूरमा कोई नहीं है। वचन आपां पढ़दे आ, जा को हर रंग लागो इस जुग में सो कहियत है सूरा आत्म जिणै जिन्हें अपने आप नूं जित लिया सागल बस ताक है। बस कहंदे उहदे तां फिर सारा कुछ ही बस विच हो जांदा है, सब कुछ ही, कोई बाहर रहिंदा ही नहीं। जे अपने आप नूं जित्या जा पर जितना है बड़ा औखा, पर जित्या जांदा है जे किते नाम दा रंग लग जावे, सत दी पछाण आ जावे, सत नाल जीवन जाउण दी जोगती ढंग आ जावे, फिर ये कृपा हो सकती है। सरोह विचार आ हुण विस्तार विच ना जाइए, समा नहीं इजाजत दिंदा। पातशाह कहिंदे सच रते से टोल लहो, टोलो भाई पातशाह कहिंदे ने, पर से बिरले संसार कहिंदे बिरले ने संसार विच, पर पातशाह कहिंदे जे किते लभ जावे ना मिल जावे ऐसा जीव, तन मिलिया मुख उजला, उन्हां नूं मिलन करके पातशाह कहिंदे मुख उजला हो जांदा भाई, सोहना बन जांदा, चंगा बन जांदा। चंगा क्यों बनदा? क्योंकि उन्हां नूं मिलन करके पातशाह कहिंदे ने रब दी याद आ जांदी है। जिन्हां नूं आपां नित कहिंदे आ पातशाह दे चरणां विच बेनती करदे आ ना, सच्चे पातशाह सही गुरमुख प्यारे मेल जिन्हां मिलिया तेरा नाम चित आवे, पढ़ते हैं भी तेरा नाम चित आ जाए उन्होंने मिला दे पातशाह। तो इतने पातशाह कहते हैं तीन मिलिया मुख उजला जप नाम मुरार, मुरारी परमात्मा का नाम चेते आ मिलन करके पातशाह अगे रहमत करे ने। आओ एक सच्चा सब सेव दी तुर भाग मिलावा हो, गुरमुख मिले से ना बिछड़ै पावे सच सोए। पातशाह कहने एक सच्चा परमात्मा भाई जिस दी सारी सृष्टि सेवा कर दी है, एक सच्चा सब सेव दी, सब दा भाव सारी सृष्टि ओदी सेवा कर दी है, ओनू लभ दी है। सारी आपां कहने रब मिल जे, रब दे दीदार हो जाण, पर पातशाह कहने तुर भाग मिलावा होए। तुर भाग भाव भाई उस मालिक नाल जुड़ करके असी भाग बना लिए, संजोग बना लिए, ता किते मिलावा हो सकता। पर पातशाह कहने गुरु की मत लैके ही गुरमुख मिले से ना बिछड़े, इतने गुरमुख का भाव है गुरु की मत लैके, गुरु तो सोझी लैके, भाई गुरु तो मत लैके जेडे मिल गए ने पातशाह कहने फिर उन्हां दा मुड़ के विछोड़ा नहीं हुंदा। गुरमुख मिले से ना बिछड़े पावे सच सोए, ओही पातशाह कहने सच्चे वाहिगुरु नूं पा लैंदे आ जिहड़े गुरु की मत लेके भाई मालिक नाल मिलदे हन। एक भगती सारना जाननी मनमुख भरम भलाए, उन्हां विच आप वरतदा करना कसू ना जाए। पातशाह कहने एक भगती सार ना जाननी, एक भगती की सार नहीं जानदे वी भगती की हुंदी है। बड़े तो साडे वर्गे गुरु प्यारे उदा कहने भी असी भगती कर रहे हैं, भगतियां कीतियां जांदियां ने, पर पातशाह कहिंदे ने भगती दी सार असल जिहड़ा कना अर्थ भगती दा है, सार दा भाव हुंदा अर्थ, समझना समझ विच आ जाणा। पर पातशाह कहिंदे ने भगती दी सार बिरले जाणदे आ, भगती दा भाव अर्थ सतपुरश क्या करदे भाई भगती, भगती का अर्थ है आप बड़ी बारे विचार की है। भब्बा कहिंदा भाव विच रह मालिक दे डर विच रह, भब्बा कहिंदा भाव बना ला मालिक नाल प्यार बना ला, भब्बा कहिंदा है। ते गग्गा कहिंदा भाई ज्ञान लई प्यार बनाउणा भावना बनाउणी उहदे डर विच रहना। पातशाह कहिंदे पर ज्ञान लैके चली, ज्ञान तो बिना ना डर ना भावना ना भगती कुछ भी नहीं है। भावना गुरु प्यारियो साड़ी भावना तो बहुत है, हर एक चीज ते साड़ी भावना टिक जांदी आ, ते बड़े तो कहणगे भी जे किसी नूं कहा जाए ना भी भाई तू फलानी चीज नूं मन रहा इतों कुछ नहीं मिलना, चाहे लगना साड़ी भावना भाई साड़ी तो श्रद्धा, भाई भावना का अर्थ श्रद्धा हुंदा है, ते हुण श्रद्धा साड़ी बड़े थावां ते टिकी हुई है। पर गुरु प्यारियो जे श्रद्धा साड़ी सच ते नहीं है, सच अवस्था नहीं समझी असी, तां सरदा कुछ भी नहीं है।
ਪਿਓਨੀ ਸਰਦਾ ਨਾਲ ਕੁਝ ਮਿਲਦਾ ਬੜੇ ਤਾਂ ਕਹਿਣਗੇ ਵੀ ਸਰਦਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿਤੇ ਮਰਜ਼ੀ ਲਾ ਲਓ ਪਿਓਨੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਖਣਾ ਕੀਤਾ ਅਸਲ ਭਗਤੀ ਦਾ ਭਾਵ ਅਰਥ ਇਹੀ ਹੈ ਭੱਬਾ ਭਾਵਨਾ ਭਾਵਨਾ ਕਹੀਏ ਸਰਦਾ ਤੇ ਗੱਗਾ ਗਿਆਨ ਕਹਿੰਦੇ ਗਿਆਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸਰਦਾ ਭਾਈ ਅੰਧੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਹੋਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਭਾਵ ਕਿ ਸਰਦਾ ਵਿੱਚ ਘਾਟ ਹੈ ਜੇ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਗਿਆਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸਰਦਾ ਕਾਸੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਭਾਈ ਅੰਧੀ ਸਰਦਾ ਹੈ ਅੰਧੀ ਸਰਦਾ ਨਾਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪੱਲੇ ਪੈਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਆਮ ਦੁਨਿਆਵੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਬਈ ਭਾਈ ਜੇ ਨੇਤਰਹੀਣ ਜੀਵ ਹੈ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਭਾਵ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਰਸਤੇ ਦਾ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰਾ ਕਿੱਥੇ ਖੂਹ ਖਾਤੇ ਡਿੱਗ ਸਕਦਾ ਮੱਥੇ ਗੋਡੇ ਭਨਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਭਾਵ ਏਦਾਂ ਹੀ ਹੈ ਜੇ ਸਰਦਾ ਵਿੱਚ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਸਰਦਾ ਲਾਈ ਵੀ ਉਹਦਾ ਕੀ ਫਲ ਹੈ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ ਕੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣ ਹੈ ਕੌਮ ਨੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਐਸੀ ਸਰਦਾ ਗਿਆਨ ਤੋਂ ਵੀ ਹੋਣੀ ਸਾਨੂੰ ਘਾਟ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗੀ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਗੱਗਾ ਗਿਆਨ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਤੱਤਾ ਤਿਆਗ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਤਿਆਗ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਚਾਹੀਦਾ ਜੇ ਸਰਦਾ ਭਾਵਨਾ ਕਿਤੇ ਬਣ ਗਈ ਜਾਂ ਬਣਾ ਲਈ ਹੈ ਗਿਆਨ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਪਰਖ ਕੇ ਵੇਖੀਏ ਜੇ ਉੱਥੋਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਕੋਈ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨਹੀਂ ਉਸ ਥਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਸੁੱਖ ਸਹੂਲਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਗਿਆਨ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਤੱਤਾ ਵਰਤਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਿਆਗ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਅਸਲ ਭਗਤੀ ਹੈ ਜੇਕਰ ਭਗਤੀ ਉਦਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਮਾੜਾ ਘਬਾਉਣ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲਿਆ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਪਿਆਰਿਓ ਤੇ ਉਹ ਭਗਤੀ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਕਰਮ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਭਗਤੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਭਗਤੀ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਤਿੰਨ ਅਵਸਥਾ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਜੋ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਸੰਤ ਗਿਆ ਇੱਕ ਭਗਤ ਤੇ ਇੱਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੇਨ ਟੀਚਾ ਜਗਤ ਨੂੰ ਸੋਝੀ ਦੇਣਾ ਜਗਤ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਦੇਣਾ ਜਗਤ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰਨਾ ਸੰਤ ਦਾ ਭਾਵ ਵੀ ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਗੁਰਸਿੱਖ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਭਗਤ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਸਮਝ ਲਿਆ ਇਹ ਹੈ ਤੇ ਸੰਤ ਭਗਤ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੈ ਜਗ ਤਾਰਨ ਆਈ ਜਗਤ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰਨਾ ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਭਾਈ ਭਗਤੀ ਭਾਵਨਾ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਸੀ ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਇੱਕ ਭਗਤੀ ਸਾਰ ਨਾ ਜਾਣਨੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਨਮੁਖ ਭਰਮ ਭਲਾਏ ਉਹ ਮਨਮੁਖ ਭਾਈ ਭਰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਭੁੱਲੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਖੈਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਭਗਤ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੰਨੀ ਭਗਤੀ ਕਰ ਲਈ ਇੰਨੇ ਜਾਪ ਕਰ ਲਏ ਇੰਨੇ ਚਾਲੀਏ ਚਾਲੀਸੇ ਬਣਾ ਲਏ ਆਹ ਜੇ ਉਹ ਕਰ ਲਿਆ ਬੜਾ ਕੁਛ ਹੈ ਪਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਭੁਲੇਖਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਲੇਖੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿਸੇ ਲੇਖੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪ ਵਰਤਦਾ ਵਰਤਦਾ ਆਪ ਹੀ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਰੇ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਰਤਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤਾਂ ਰੱਬ ਜੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਵਰਤਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਵਿੱਚ ਵਰਤਦਾ ਹੈ ਪਰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਭਾਈ ਮਿਲਾਪ ਨਹੀਂ ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਸਭ ਕੁਝ ਫਿਰਦਾ ਹੈ ਰੱਬ ਵੀ ਭਾਵੇਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕੋਲੇ ਹੋਵੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੈ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਭਾਈ ਸਾਡੀ ਨਦਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਖਣਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਭਾਈ ਗਿਆਨ ਲੈ ਲਾ ਪਿਆਰਿਆ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਸਮਝ ਲੈ ਲਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਰੱਬ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਆ ਪਿਆਰ ਬਾਰੇ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਆ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਵਿਚਰਨਾ ਸਭ ਕੁਝ ਦੱਸਦੇ ਆ ਪਰ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪ ਵਰਤਦਾ ਹੈ ਕਰਨਾ ਕਸੂ ਨਾ ਜਾਈ ਪਰ ਕੀਤਾ ਕੀ ਜਾਵੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗਿਆਨ ਹੀ ਲਿਆ ਮਾਲਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸੁਰਹ ਵਿਚਾਰ ਆਓ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਆਖਰ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਸ ਨਾਲ ਜੋਰ ਨਾ ਚੱਲੀ ਖਲੇ ਕੇਚੇ ਅਰਦਾਸ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਮਨ ਵਸੈ ਤਾਂ ਸੁਣ ਕਰੇ ਸਾਬਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਨਾਲ ਜੋਰ ਨਾ ਚੱਲੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਜੋਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਸਾਹਿਬਾ ਅੱਗੇ ਸਾਡਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਖਲੇ ਕੀਚੇ ਅਰਦਾਸ ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਮਝ ਕੇ ਪਿਆਰਿਆ ਜਿੱਥੇ ਜੋਰ ਨਾ ਚੱਲਦਾ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ
अर्ज करनी बेनती करनी चंगा हुंदा है। जिहड़ा सियाणा पुरश है गुरु प्यारो जिथे जिंदा भी इत्थे हुण जोर नहीं चढ़ सकदा उत्थे नीवा हो जांदा है चंगा हुंदा है। ते भी सानू आखणा कीता पातशाह ने भी जिथे बोलण हारी है जिथे चंगी चुप भी जिथे पता लगे भाई इत्थे बोलिया भी कुछ नहीं बनना समझाया भी कुछ नहीं बनना कहिंदे उत्थे चुप कर जाना चंगा हुंदा है। ते पातशाह की कहिंदे है भी जिथे जोर नहीं चलदा भाई उत्थे अरदास करनी चंगी हुंदी है ते मालक अगे तां किसे दा जोर चलदा ही नहीं है वो अपनी मर्जी करदा मेरा वाहिगुरु है जिहड़ा परमात्मा है वो सच्चे पातशाह अकाल पुरख वाहिगुरु सारे ओहदे हुक्म विच चलदे आ कुदरत कानून निजम सब ओहदे हुक्म तो बाहर कुछ नहीं है पर साडा जीवां दा ओहते हुक्म नहीं कोई चलदा। इसे करके पातशाह कहिंदे अरदास कर प्यारिया खलो के अरदास कर मालक दे चरणां दे विच नानक गुरमुख नाम मन वसै। गुरु नानक पातशाह तीसरे सरूप विच कह रहे ने भाई गुरु द्वारा गुरमुख गुरु तो मत लै के सच्चा नाम है जिहड़ा ये मन विच बस जांदा है जिहदे मन विच बस जावे कना मन च बसा के मालक दे चरणां विच अरदास करे बेनती करे ते पातशाह कहिंदे ता सुन करे सबास ता मेरा वाहिगुरु है जिहड़ा अंदर बैठा भाई वह फिर सुनदा अर्ज अरदास नूं ते अरदास सुन के पातशाह कहिंदे फिर सबास दिंदा सबास दा पा बख्शिश करदा रहमत करदा मेहरां करदा कृपा करदा है। ते आओ आपां भी कोशिश करिए साहिब दे बचनां नूं विचार नूं मन करके अपनाइए असीं भी गुरु दे चरणां विच अरदास बेनती करिए ते साडे ते भी रहमत हो जावे सानूं भी सतगुरु जी बख्शिशां कर देण मेहरां कर देण। आओ साहिब दे चरणां चों मंग मंगीए साहिबा तुहाडा सच नाम उपदेश विचार बाणी साडे हिरदे घर विच बस जावे कदे भुलीए ना पासा तेरे गुण गाइए ते असीं भी आनंद जीवन पाइए रहमत कर दिओ साडे सभना ते कृपा करो सतगुरु जी बेसर नाही दातार अपना नाम देहो गुण गावां दिन रात नानक चावे हो हुना भुला दी खिमा बख्शिश करनी जी। आओ कुछ समा गुरमंत्र द्वारा सांझ पाइए प्रेम सहित सारी संगत आखना करो जी वाहे गुरु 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 वाहे गुरु
वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु। सलोक बबन गुरु पाणी पिता माता धरत दिवस रात दोए दाई दाया खेल सगल चंग आईया बर आईया बच धर्म करमी आपो अपनी के नेड़ के जिनी नामत आया गए मसकत नानक तू मुख उजल के दी सुटी जिनी नामत आया गए मसकत नानक तू मुख उजल के दी सुटी। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।